Good morning, friends. I hope you all are doing well. This is KD Shivam. Today we are going to continue with another maxim of equity. Today's maxim is delay defeats equities. Latin mein vigilantibus non dormantibus equitas subvenit. पर ये लैटिन में होता है। ये मैक्सिम स्टार्ट करने से पहले मैं एक एग्जांपल देता हूं, उस एग्जांपल से शायद आपको पूरा ये मैक्सिम के बारे में समझ आ जाए। लेट्स सपोज दो फ्रेंड्स हैं, ए और बी। ये दोनों ने एक फ्लाइट बुक किया था, फ्लाइट का टाइम था 10:30। ओके, दोनों को डिले हो रहा है और मिस्टर ए जो है वो एयरपोर्ट कॉल करते हैं और कहते हैं, मैम मैं ये ट्रैफिक में फंस गया हूँ, तो मे बी 5-10 मिनट्स में पहुँचूँगा, तो प्लीज़ आप थोड़ा सा डिले कीजिए, राइट, रोक के रखिए सो दैट आई कैन रीच आउट बिकॉज इट्स वेरी इंपॉर्टेंट मीटिंग, आई हैव टू रीच आउट। तो ओके कहते हैं। मिस्टर बी उसी तरह फ़ोन करते हैं, वो फ़ोन करके कहते हैं, मैम मैं अभी उठा हूँ तो थोड़ा तैयार हो के आने में 2 घंटा लगेगा, तो आप फ्लाइट को रोक के रखिए। देखो डिले दोनों ने किया है, राइट। अब इसमें दोनों की गलती तो है, लेकिन इस डिले में भी किसी का रीजनेबल है, किसी का अनरीजनेबल है। जो रीजनेबल है उसको एक्सेप्ट किया जाएगा, लेकिन जो बोलता है कि मैं जब जस्ट अभी उठा हूँ, मतलब उसको वो चीज़ का इम्पोर्टेंस नहीं पता चलता है, टाइम कीपिंग का इम्पोर्टेंस नहीं पता चलता है, तो उसके लिए फ्लाइट नहीं रुकेगी और वो फ्लाइट निकल जाती है मिस्टर ए को लेकर। सो दिस इज व्हाट टुडेस मैक्सिम इज अबाउट, डिले डिफेक्ट्स इक्विटी, राइट। मीनिंग दिस मीन्स इक्विटी एड्स द विजिलेंट नॉट द वंस हु स्लीप ओवर देयर राइट्स, राइट। जो एक्टिव हैं, जो सतर्क रहते हैं, उनको इक्विटी सपोर्ट करता है, नॉट दोज हु आर स्लीपिंग ओवर देयर राइट्स। बोले हाँ फोन कर देंगे ना, आराम से जा सकते हैं, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि हर चीज़ का एक चेक किया जाता है कि इनका डिले हुआ है तो क्या रीज़न है, वो रीज़न जस्टिफाइड है कि नॉट, दैट इज द थिंग। इट प्रोवाइड्स एन इक्विटेबल डिफेंस व्हेन अ पर्सन इनवोक्स डिफेंस दैट द ओपोनेंट हैड स्लैप्ड ओवर हीज और हर राइट्स एंड हैव अप्रोच द कोर्ट आफ्टर अ लॉन्ग डिले, द कोर्ट checks into the reason for delay of the opponent in invoking his or her rights. Failure to assert one's right in a timely manner can result in a claims being barred by latches. ये latches क्या होता है? Latches is a form of estoppel for delay, right? So you have to remain, you have to use this word latches in this maxim. The burden of putting the defense of latches is on the person who is responding to the claims to which it applies. Explanation. A person who has been wrong must act relatively swiftly to preserve their rights. Otherwise, they are guilty of latches. Right? जो wrong है, जो delay हो गया है, तो उनको बहुत ही सही तरीके से behave करना है या तो फिर act करना है. Otherwise, they will be guilty of latches, that is delay. An untoward delay in litigation with the presumed intent of denying claims or unke claims kabhi accept kiye nahi jayenge. Agar if it is untoward delay in litigation, matlab ek limit ke upar time delay hua hai, unhone apne rights nahi manga to. Example le lete hain, jaise maine jo example diya tha wahi hai. Some people, despite taking the reservation ticket due to lethargy, right, could not reach the railway station in time and they missed the train. Second example le lete hain. The plaintiff allowed his land to be occupied by the defendant and this was acquired by him even beyond the period of limitation. Plaintiff ne defendant ko apna land diya tha aur wo land unhone jabt kar liya, lekin वो अगर कोर्ट में सही टाइम पे या बिफोर टाइम अगर पहुंच जाते हैं तो ठीक है, लेकिन उन्होंने काफ़ी डिले किया, एक लिमिट के बाद फिर उन्होंने कोर्ट में जाके क्लेम किया। तो ऑन ए सूट ऑफ लैंड इट वॉज डिसाइडेड दैट
As the period of limitation to recover possession had expired, no relief could be granted. This is what the maxim says. Similarly, in the court, when the legal proceedings are to commence, then it should commence within the time limit prescribed by the law without delay. Otherwise, after passing the time limit, the court can deny to admit his suit, etc. I hope you are getting it. Okay, case le lete hain. Smith versus Clay. Yahan bhi wahi jaisa humne example mein kaha tha waisa hi hua. Where an injured party has been slow to demand. आप क्लेम भी करना चाहते हैं तो सही टाइम पे बिफोर टाइम करना जरूरी है. तो व्हेन अ इंजर्ड पार्टी हैज बीन स्लो टू डिमांड अ रेमेडी फॉर अ रॉन्ग व्हिच ही हैज फॉर अ लॉन्ग टाइम रिगार्डेड विद अपरेंट इनडिफरेंस द कोर्ट विल डिक्लाइन टू गिव हिम दैट रेमेडी ऑन ग्राउंड ऑफ पब्लिक पॉलिसी. एप्लीकेशन कहाँ कहाँ होते हैं? इसके एप्लीकेशन हर जगह होते हैं, लेकिन एक्सेप्ट कुछ कौन से हैं देखें. It applies to the cases other than which are governed by statutes of the limitation, either expressly or by analogy. तो ये के सिवाय सारे केसेस में वो अप्लाई होते हैं, right? Limitations. When the law of limitation expressly applied, बराबर expressly मतलब जब हमने बोला गया था कि ये इतने टाइम के बाद होगा, छह महीने के बाद, तो it was already expressed. That is called expressly applied. Where it applies by analogy, whatever, and where the law of limitation does not apply, but the cases are governed by ordinary rules of laches. This is where the limitations apply. Recognition in India. India mein kaha recognize hote? Limitation Act. Aapko sirf yehi likhna hai. The Limitation Act 1963 is an operation wherein for the suits, miscellaneous applications, appeals, etc. The time limit has been prescribed. हर एक लॉ ने हर चीज के लिए टाइम लिमिट प्रिस्क्राइब किया. अगर वो टाइम लिमिट में अगर आप कोर्ट को अप्रोच कर लेते हैं तो आपको क्लेम मिल सकता है, लेकिन अगर आपने डिले उससे ज्यादा किया तो यू आर डिनाइड. हेंस द केस शुड बी फाइल्ड इन द कोर्ट विद इन प्रिस्क्राइब टाइम लिमिट. सो दोस्तों, आई होप यू अंडरस्टूड दिस मैक्सिम वेरी वेल. मैंने पहली बार इसे एग्जाम्पल के साथ शुरू किया है सो दैट आपको बहुत ईजी रहे, क्योंकि एक बार आप समझ जाएं तो आप खुद भी लिख सकते हैं. ये मैक्सिम इतना ईजी है. ओके, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को और बेल आइकन प्रेस करो सो दैट यू गेट अवर लेटेस्ट अपडेशन. ओके, टिल दैट बाय, हैव अ नाइस डे.